हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं एक बजट फ्रेंडली कीबोर्ड जो कि आपकी गेमिंग के एक्सपीरियंस के साथ साथ आपके टेबल लुक को भी काफ़ी इन्हेंस कर देगा। तो आइए इसे अनबॉक्स करते हैं और आपको इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बताते हैं। तो ये है हमारा बजट फ्रेंडली कॉस्मिक बाइट स्टिंक्स गेमिंग कीबोर्ड। ये एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है विद 10 कीज लेस लेआउट के साथ। इस कीबोर्ड को फ्रेंड्स एलिवेटेड डिजाइन किया गया है जिससे कि आपको गेम खेलते वक्त या फिर कुछ टाइप करते वक्त कोई परेशानी ना हो। और अगर फिर भी आपको ज्यादा एलिवेशन चाहिए तो इसके पीछे के बैक क्लिप को आप ऑन कर सकते हैं। और इसके पीछे की तरफ आपको एक रबर ग्रिप मिल जाएगी जो कि इसको स्लिप होने से रोकेगी। इस कीबोर्ड की पूरी बॉडी फ्रेंड्स प्लास्टिक की है। ये एक यूएसबी पावर्ड कीबोर्ड है। इस कीबोर्ड के वायर की लेंथ 1.5 मीटर की है जिसकी बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक की है। ये ब्रेडेड केबल नहीं गई है, बस ब्रेडेड केबल सी फील दी गई है इसमें। इसके की स्टेबलाइजेशन ऑलमोस्ट ठीक है। और जैसा कि ये गेमिंग कीबोर्ड है तो इसमें आपको FN की प्लस विंडो की मिल जाती है जिसे आप इसको इनेबल और डिसेबल भी कर सकते हैं जिससे कि आपको गेम खेलते वक्त कोई परेशानी नहीं होगी। इसमें आपको फंक्शन की के साथ साथ मल्टीमीडिया कीज भी मिल जाती है जो कि काफी अच्छी बात है। ये कीबोर्ड फ्रेंड्स 6 की एंटी घोस्टिंग के साथ आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें 6 की एंटी घोस्टिंग प्रोवाइड कराई गई है, ना कि ऑल की एंटी घोस्टिंग है या तो फिर जैसे कि गेमिंग कीबोर्ड में आता है 19 की एटलीस्ट एंटी घोस्टिंग रहती है। ओवरऑल इतने बजट में काफी अच्छा कीबोर्ड है फ्रेंड। ये काफी लाइट वेट कीबोर्ड है फ्रेंड। इसकी वेट ओनली 430 ग्राम्स है। और अब बात करते हैं फाइनली इसकी प्राइसिंग की। तो ये आपको ओनली 750 रुपीज़ में मिल जाएगी। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं और LED गेमिंग कीबोर्ड का मज़ा ले सकते हैं। तो बस फ्रेंड, आज के इस वीडियो में इतना ही। नाउ आई एम साइनिंग आउट। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इससे हमें काफ़ी सपोर्ट मिल जाता है। तो बस मिलते हैं अब अगले एपिसोड में एक नई वीडियो के साथ, एक नई अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।